90% लोग यही गलती करते हैं कि अपने वीडियो के बीच में साउंड इफेक्ट नहीं लगाते हैं। अगर यही 10 साउंड इफेक्ट में से कोई भी साउंड इफेक्ट अपने वीडियो के बीच में लगा देते हो तो आपकी वीडियो में जाना जाएगी। यह ऐसा साउंड इफेक्ट है कि आप किसी भी प्रकार की वीडियो में यूज कर सकते हो, इसलिए आप यह साउंड इफेक्ट पूरा ध्यान से सुनना। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे दोस्त, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना। चलो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए।